दोस्तों आज हम आपको जिस शख्स से मिलवाने जा रहे हैं उनके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों इस इंसान का नाम फ्रांज मुलेनर है और ये ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं। दोस्तों ये हेलीकॉप्टर को कंधों पर उठाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना चुके हैं, इसलिए तो इनकी बराबरी बॉलीवुड फिल्म के काल्पनिक कैरेक्टर हल्क से किया जाता है। जिस तरह मूवी में हल्क भारी भरकम टैंक और सामान उठा लेते हैं, ठीक उसी तरह फ्रांज मुलेनर हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, फ्रांज ने 650 किलो वजन को अपने कंधों पर उठाकर इसे गिनीज बुक में शामिल कर लिया है।